अरे ये क्या, यहाँ पे तो एक्सीडेंट हो चुका है। ये देखो, एक रिक्शा वाले ने इसको मार दिया है। अरे यहाँ पे क्या, यहाँ पे तो एक्सीडेंट हो चुका है। तो मैं जेसीबी को कॉल करके बुला देता हूँ। हेलो, यहाँ पे एक्सीडेंट हो चुका है, जल्दी आओ। कहाँ पे एक्सीडेंट हुआ है? ठीक है, मैं आ रहा हूँ। हाँ, जल्दी आओ। चलो मैं आ गया, बोलो कहाँ पे? अच्छा, यहाँ पे बहुत तगड़ा वाला एक्सीडेंट हुआ है। ओ चलो, अभी हम लोग इसको ठीक करते हैं। तो सबसे पहले तुम थोड़े से साइड में चले जाओ। ठीक है, तुम हट जाओ, अभी हमारे जेसीबी को काम करने दो। ठीक है जेसीबी, तुम आ जाओ यहाँ पे। और यहाँ से हम लोग इसको, यहाँ से अभी हम लोग धक्का मार देंगे ऐसे, आराम से आराम से आराम से। नहीं नहीं, यहाँ से ऐसे करके आराम से ऐसे करो। यहाँ से ऐसे ऐसे, और थोड़ा ये। चलो मेरा काम तो हो गया, तुम लोग भी चले जाओ। चलो तुम यहाँ से चले जाओ। तुम भी चले जाओ यहाँ से।